देखिए दोस्तों, हाइड्रोलिक कैसे फिटिंग करते हैं आज बताएंगे दोस्तों। ये एक हाइड्रोलिक का दाम 880 रुपया, 2 हाइड्रोलिक लगेगा इस रॉयल इनफील्ड में। चलिए दोस्तों, फिटिंग करके आपको दिखाते हैं जल्दी से। दोस्तों इसको हमने ऑयल में डुबा दिया है, डुबा देने के बाद अब लगाते हैं, लगाकर आपको दिखाते हैं हाइड्रोलिक कैसे फिटिंग होता है। यहाँ पर एक हाइड्रोलिक डाल दिया है, यहाँ पर देखिए आ चुका है, और एक हाइड्रोलिक फिटिंग करते हैं, फिटिंग करके आपको दिखाते हैं। चलिए दोस्तों, हम यहाँ अंदर घुसा रहे हैं। देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर दूसरा भी घुसा दिए हैं। यहाँ पर दोनों हाइड्रोलिक ऑलरेडी लग चुका है, यहाँ एक हाइड्रोलिक, यहाँ हाइड्रोलिक। हमने हाइड्रोलिक फिटिंग कर दिया है। देखिए दोस्तों, उसका लॉक और बुश कैसे लगाया जाता है, लगाकर आपको दिखाते हैं। चलिए दोस्तों, लॉक और पिन जल्दी से लगाकर आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, वो पिन को उसके अंदर घुसा देना है, घुसाकर लॉक कर देना है। देखिए दोस्तों, हमने एक पिन घुसा दिया है और एक पिन घुसाकर आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, हमने पिन दोनों लगा दिया है, अब इस लॉक को लगाना है। लॉक लगाकर आपको दिखाते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, वो लॉक का बोल्टू एलेंकी बोल्टू से टाइट मारा जाता है, 5 नंबर एलेंकी से, क्योंकि वो कॉन्जेस्टर जगह है वहाँ पर। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने बोर फिटिंग कर दिया है, अब यहाँ हेड फिटिंग करना है। चलिए दोस्तों, जल्दी से हेड फिटिंग कर देते हैं। यहाँ पर हेड का पैकिंग भी हमने लगा दिया है। कुछ यहाँ देखिए दोस्तों, दोनों हाइड्रोलिक ऑलरेडी सेट हो चुका है, अब इसका टाइमिंग करना है। देखिए दोस्तों, हमने हेड फिटिंग कर दिया है, अब रोकर लगाना है। रोकर लगाने के बाद आपको टाइमिंग कैसे सेटिंग करता है और एक वीडियो में हम बताएंगे। देखिए दोस्तों, हमारा हाइड्रोलिक का काम ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है, ठीक है। अब टाइमिंग कैसे करते हैं और एक वीडियो बनाकर आपको दिखाते हैं। वीडियो में इतना ही।